हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी का स्वागत है मेरी वीडियो में। तो गाइस चलते हैं ज़रा कुछ खाने पीने। आपकी चंदोसी की एक बहुत स्पेशल नान खिलवाने। ये है हमारा गौशाला रोड, ये है हमारी चंदोसी की गौशाला। यहाँ बहुत सारी गायें हैं, तब भी ये सब बाहर घूमे रहते हैं क्योंकि ये फुल है हमारा गौशाला। तो गाइस बस ठेला आने ही वाला है हमारी नान का, तो चलते हैं आज नान खाने। ये हमारा आवाज़ विकास है, फेमस जगह है हमारे शहर की। आने वाला है हमारा ठेला। तो गाइस हम आ चुके हैं अमृतसरी नान। ये अमृतसरी नान है, बहुत अच्छी तरीके से बनाते हैं भाई, बाहर से आए हुए हैं, नान बनाते हैं। भाई की नान सीख रही है, सब्जी वब्जी सब लगा हुआ है। आइए टेस्ट करते हैं। भाई के ठेले के अंदर का ये सब चल रहा है, देखिए खूब बढ़िया करके अमृतसरी नान, और यहाँ छोले भटूरे भी मिलते हैं बहुत यम्मी। भाई का जवाब नहीं है, आवाज़ विकास। आएँ और ज़रूर खाएं, बहुत ही यम्मी नान है। हमारी थालियाँ आ चुकी है और गाइस खाते हैं, खाना स्टार्ट करते हैं। बहुत यम्मी नान है ये, बहुत ही स्पेशल, बहुत मज़ेदार। खाते हैं गाइस, आइए आप भी खा के देखिए। तो गाइस अब हम खा चुके हैं, सब्ज़ी भी ख़त्म करते हैं। बहुत ही मज़ेदार गाइस, ऊपर मिलता है प्याज मिर्च अचार, बहुत ही यम्मी सब्ज़ी होती है। मैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप भी आके खा कर देखें, मज़ा ना आ जाए तो मेरा नंबर ले लेना, मुझसे पेटीएम का लेना, आपके पैसे मैं दे दूँगा। आप भी ज़रूर आके देखें, अमृतसरी नान खा के देखें। चलिए गाइस उठते हैं, रखते हैं। अब पैकिंग हो रही है मेरी, मैंने पैक भी कराया है, बस पैकिंग होने जा रही है। हमारी नान पैक होती हुई, पैकिंग स्टार्ट। भाई बहुत बढ़िया नान बनाते हो आप, मज़ेदार। तो गाइस हमने पैकिंग भी करा ली और हमने खा भी ली है। सच्ची में गाइस बहुत यम्मी नान है, आप लोग ज़रूर आएँ, आवाज़ विकास तो खा के देखें एक बार। चलो गाइस हमारा ब्लॉग आज का यहीं पे ख़त्म होता है, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइस।